तो यहाँ पे डिस्कस करेंगे हम कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में। कार्बन मोनोऑक्साइड की जो रिएक्शन है और साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। कार्बन मोनोऑक्साइड को हम लिख सकते हैं CO। ठीक है, ये एक अच्छा रिडक्टेंट होता है, ये एक अच्छा रिडक्टेंट होता है। ठीक है, ये पॉइजनस होता है कार्बन मोनोऑक्साइड, पॉइजनस होता है। और ये न्यूट्रल होता है टू लिटमस, लिटमस के लिए न्यूट्रल होता है। ठीक, अब चलते हैं इसकी इंपॉर्टेंट रिएक्शन डिस्कस करने। पहला जो मेथड है वो है डायरेक्ट ऑक्सीडेशन। पहला जो मेथड है हमारा है डायरेक्ट ऑक्सीडेशन। ठीक, दूसरा मेथड हम स्मॉल स्केल पे प्रिपेयर करेंगे, स्मॉल स्केल पे प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड को। और तीसरा हम कॉमर्शियल स्केल पे प्रिपेयर करेंगे कार्बन मोनोऑक्साइड को। ठीक, अभी हम पढ़ते हैं डायरेक्ट ऑक्सीडेशन। डायरेक्ट ऑक्सीडेशन के थ्रू कार्बन मोनोऑक्साइड कैसे प्रिपेयर करते हैं वो देखते हैं। तो हम यहाँ लेंगे कार्बन सॉलिड फॉर्म में, ठीक, प्लस हम लिमिटेड सप्लाई लेंगे ऑफ ऑक्सीजन या फिर एयर की, या तो ऑक्सीजन ले लेंगे सिंपली या फिर हवा ले लेंगे। ठीक, और इसको हीट कर देंगे। तो हम यहाँ पे O2 ले लेते हैं। ठीक, इसको हम हीट करेंगे और हीट करने पे हमको मिल जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड इन गैसियस फॉर्म। ठीक, यहाँ 2 लगा देते हैं, यहाँ 2 लगा देते हैं, हमारा हो गया बैलेंस। ठीक, ये हो गई रिएक्शन हमारी डायरेक्ट ऑक्सीडेशन के थ्रू। हमने यहाँ पे क्या किया, 2 कार्बन इन सॉलिड फॉर्म ले लिया, O2 ले लिया। O2 की जगह हम लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर भी ले सकते थे। हमने ये यहाँ पे हीट कर दिया। हीट करने के बाद हमें मिल गया कार्बन मोनोऑक्साइड गैसियस फॉर्म में। ठीक है, अब हम देखेंगे स्मॉल स्केल में कैसे प्रिपेयर किया जा सकता है कार्बन मोनोऑक्साइड को। ठीक, और कार्बन मोनोऑक्साइड जो स्मॉल स्केल पे हम प्रिपेयर करने जा रहे हैं, यहाँ पे कैसी रहेगी, गैसियस फॉर्म में तो रहेगी, लेकिन ये होगी बिल्कुल प्योर कार्बन मोनोऑक्साइड हमें यहाँ पे मिलने वाली है। अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें डिहाइड्रेट करना पड़ेगा क्या, फॉर्मिक एसिड को, HCOOH। ये हमारा क्या होता है, ये है हमारा फॉर्मिक एसिड। ये फॉर्मिक एसिड है, इसको हम करेंगे डिहाइड्रेट। लेकिन डिहाइड्रेट करेंगे कैसे, इसको डिहाइड्रेट करेंगे हम बाय कॉन्सनट्रेटेड H2SO4। टेम्परेचर कितना रहेगा, 373 केल्विन, 373 केल्विन टेम्परेचर पे हम HCOOH मतलब फॉर्मिक एसिड को कर देंगे डिहाइड्रेट, और हमारा मिल जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड प्योर फॉर्म में, प्लस थोड़ा सा पानी। इसको पी लेना। ठीक, ये हो गया। अब हम प्रिपेयर करेंगे कॉमर्शियल स्केल पे कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक, कॉमर्शियल स्केल पे कार्बन मोनोऑक्साइड को प्रिपेयर करने के लिए हमें एक लाइन को डिकोड करना पड़ेगा। लाइन है पैसेज ऑफ स्टीम ओवर हॉट कोक। अब कोक क्या हुआ, कोक हुआ कार्बन, पैसेज ऑफ स्टीम क्या हुआ, पानी होना चाहिए, मतलब H2O गैसियस फॉर्म में होना चाहिए, प्लस हीट होनी चाहिए। ठीक, इतनी सी बात है। अब इतनी सी बात को हम यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं। हम ले लेंगे कार्बन ले लेंगे सॉलिड फॉर्म में। ठीक, इसको इरेज कर देते हैं। कार्बन हमने ले लिया सॉलिड फॉर्म में, प्लस ले लिया हमने H2O गैसियस फॉर्म में। ठीक,
प्लस हमने हीट ले लेना है। टेम्परेचर कितना लेना है, 473 केल्विन से लेके 1273 केल्विन टेम्परेचर इतना होना चाहिए। ठीक, इसके बाद हमारा बन जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड गैसियस फॉर्म में। ठीक, प्लस हमारा बन जाएगा H2, ध्यान देना H2 ये भी गैसियस फॉर्म में। ठीक, क्या हुआ, हमने कार्बन लिया सॉलिड फॉर्म में, वाटर लिया गैसियस फॉर्म में, टेम्परेचर लिया 473 से 1273 केल्विन टेम्परेचर ले लिया, हमें कार्बन मोनोऑक्साइड गैसियस फॉर्म में मिल गया प्लस H2 गैसियस फॉर्म में मिल गया। अब इतना देख के आपको कुछ याद आ रहा होगा, इसको देख के कुछ याद आ रहा होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं वाटर गैस, वाटर गैस। ठीक, या फिर इसे क्या बोल सकते हैं, या फिर इसे हम बोल सकते हैं सिंथेसिस गैस। या तो इसको वाटर गैस बोल लो या फिर सिंथेसिस गैस बोल लो, दोनों ही बातें सेम है। ठीक, या तो वाटर गैस बोल लो या फिर सिंथेसिस गैस बोल लो। ठीक, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे क्या है, नेक्स्ट पे यहाँ पे एक कहानी है छोटी सी, मैं फिर से बता देता हूँ। ये हमने प्रिपेयर किया है इसको कॉमर्शियल स्केल पे। ठीक, यहाँ पे क्या किया है, पैसेज ऑफ स्टीम ओवर हॉट कोक। ठीक, हमें क्या मिल रहा है, मिक्सचर मिल रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड का और H2 का, इसको हम वाटर गैस बोल सकते हैं या सिंथेसिस गैस बोल सकते हैं, ये हो गया। ठीक, अब यहाँ पे हम यही कॉमर्शियल स्केल पे, ये जो कॉमर्शियल स्केल पे हमने प्रिपेयर किया है, इसका एक और तरीका है। इसका एक और तरीका क्या है, हम एयर का इस्तेमाल करेंगे इंस्टीड ऑफ स्टीम, एयर का यूज करेंगे। एयर इज यूज्ड इंस्टीड ऑफ के बजाय, सॉरी, स्टीम के बजाय एयर का यूज करेंगे इंस्टीड ऑफ स्टीम। ठीक, स्टीम के बजाय हम एयर का यूज करने वाले हैं। इसमें भी हम ले लेंगे कोक, कार्बन सॉलिड फॉर्म में। ठीक, प्लस हम ले लेंगे यहाँ पे O2 गैसियस फॉर्म में और ले लेंगे N2 गैसियस फॉर्म में। ठीक, बैलेंस अभी करते हैं, पहले आगे चलते हैं। टेम्परेचर कितना लेंगे, टेम्परेचर हम ले लेंगे 1273 केल्विन टेम्परेचर, याद रखना 1273 केल्विन टेम्परेचर ले लेंगे। अब यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे हमें मिलेगा कार्बन मोनोऑक्साइड गैसियस फॉर्म में प्लस N2 मिल जाएगा गैसियस फॉर्म में। ठीक, इसको बैलेंस करेंगे, बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे 2 करेंगे ऐड, यहाँ पे 4 ऐड कर देंगे, 4 ऐड कर देंगे, यहाँ पे हमारा 2 हो जाएगा और यहाँ पे 4N2 हो जाएगा। देख लेते हैं एक बार, बैलेंस है 2CS हो गया, सॉरी 2 कार्बन हो गया सॉलिड फॉर्म में प्लस और O2 हो गया गैसियस फॉर्म में प्लस 4N2, बिल्कुल सही है, सही है, एग्जैक्टली सही है। यहाँ की अब कहानी समझो, इसको अब हम क्या बोलेंगे, कार्बन मोनोऑक्साइड और N2 के मिक्सचर को क्या बोलेंगे, जबकि पहले हमने कार्बन मोनोऑक्साइड और H2 को बोला था वाटर गैस और सिंथेसिस गैस, लेकिन यहाँ पे इसको बोलेंगे हम प्रोड्यूसर गैस। प्रोड्यूसर गैस ये कैसे बना है, ये स्टीम के बजाय हमने हवा का इस्तेमाल किया है। हवा में हमारा नाइट्रोजन भी होता है, ऑक्सीजन भी होता है, ये हमारा एयर है। ठीक, और ये जो है हमारा ये कंप्लीट है, ये है स्टीम, ये क्या है, स्टीम है। ठीक, ये स्टीम हो गया और ये हमारा एयर हो गया। ठीक, अब इससे हमें मिल गया प्रोड्यूसर गैस, प्रोड्यूसर गैस मिला। अब कुछ चीज़ें देखते हैं, वाटर गैस और प्रोड्यूसर गैस जो होती है, वाटर गैस सिंथेसिस गैस या फिर वाटर गैस या फिर सिंथेसिस गैस और हमारी प्रोड्यूसर गैस, ये क्या होती हैं, वेरी इंपॉर्टेंट होती हैं इंडस्ट्रियल फ्यूल। ये भी क्या होती हैं, इंपॉर्टेंट, ये होते हैं इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल फ्यूल्स। ठीक, ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है
इन वाटर गैस और प्रोड्यूसर गैस कैन अंडरगो फर्दर कंबशन। ये लाइन याद रखना। कौन कौन हम बात कर रहे हैं, ये जो वाटर गैस से निकला है और सिंथेसिस गैस जिसे बोल सकते हैं, ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये वाला, ठीक, ये और ये जो और ये जो प्रोड्यूसर गैस का कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये क्या कर सकते हैं, ये हमारे ऐसे यहाँ पे मार्क करके लाते हैं, ये हमारे कर सकते हैं फर्दर कंबशन। और जब फर्दर कंबशन करेंगे तो क्या फॉर्म करेंगे, तो ये फॉर्म करेंगे आपका कार्बन, डायरेक्ट लिख देते हैं CO2 फॉर्म करेंगे विद द लाइब्रेशन ऑफ हीट। ठीक, विद द लाइब्रेशन ऑफ हीट, हीट को यहाँ लिखते हैं, ऐसे गलत हो जाएगा, यहाँ पे हीट को लिख देते हैं। ठीक, ये हो गया हमारा इतना कि फर्दर अगर कंबशन करते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड का तो हमें क्या मिल जाएगा, CO2 मिल जाएगा। दैट्स इट। इसके बाद अगर हम देखते हैं ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये जो हमने यहाँ पे लिखा है, इसके बारे में थोड़ी और चीज़ें जान लेते हैं। ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ऑलमोस्ट वाटर इंसॉल्युबल होता है, ऑलमोस्ट क्या होता है, वाटर इनसॉल्युबल होता है, ऑलमोस्ट क्या होता है, वाटर इनसॉल्युबल होता है, इनसॉल्युबल गैस होती है, और पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट होता है। रिडक्टेंट तो लिख ही दिया, बात खत्म। ठीक, ये क्या रिड्यूस कर सकता है, ये रिड्यूस कर सकता है, रिड्यूसेस ऑलमोस्ट ऑल मेटल ऑक्साइड्स, एक्सेप्ट, एक्सेप्शन, और एक्सेप्शन बहुत ज़्यादा है, एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन क्या है, एक्सेप्शन है हमारा एल्कली, एल्कलाइन अर्थ मेटल्स, एल्कली एल्कलाइन अर्थ मेटल्स, इसके अलावा हमारा एल्यूमिनियम, और क्या, कुछ फ्यू ट्रांजिशन मेटल्स, ठीक है। ये हो गई कहानी जो कि इम्पोर्टेंट थी। दैट्स ऑल गाइज, ये हमारा ख़त्म हो गया। कार्बन मोनोऑक्साइड हमने किसको पढ़ा है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सबसे ज़्यादा तो यही हाईलाइट होना चाहिए, सबसे ज़्यादा वही डल है। तो ये हो गया कार्बन मोनोऑक्साइड। हो पाएगा तो PDF शेयर कर देंगे, ठीक है। बाकी ये आपको समझ लेना चाहिए इतना। दैट्स ऑल गाइज, टेक केयर।